हेलो दोस्तों, भूमि और आप देख रहे हैं टेक्निक। तो आज हमारे इस नए वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो बात करने वाले हैं वो कुछ अलग तरीके से होने वाला है, क्योंकि आज बहुत इंटरेस्टिंग है। ये जो हमारा चैनल का जो भी वीडियो है बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि ये जो वीडियो है ना, ये हम बात करने वाले हैं बैकग्राउंड म्यूजिक के बारे में, कॉमेडी सीन्स के बारे में जो कि साउंड मिलता है, और साउंड इफेक्ट्स के बारे में, और कॉमेडी साउंड इफेक्ट्स के बारे में। सब कुछ आप डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल ही फ्री में, बिल्कुल कोई भी पैसा नहीं लगेगा, और अच्छा क्वालिटी का, बहुत अच्छा क्वालिटी, जो कि 320 kbps का। तो वहाँ पे मैं यहाँ पे बात करूँ तो बहुत अच्छा है। तो सब कुछ आप उसमें डाउनलोड कर सकते हो। तो वो भी आप जो डाउनलोड करोगे वो भी यूट्यूब से ही होगा। तो अगर चाहते हैं स्टार्ट करने के लिए तो चलिए आज का ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। करने से पहले लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर ही देना, और बेल आइकन को दबा देना, जिससे हमारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस आपको मिले सबसे पहले। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड म्यूजिक डाउनलोड करने के लिए, तो ये वीडियो देख रहे हैं तो चाह रहे होंगे ज़रूर। तो पहले मैं अपना जियो फाई को ऑन कर लेता हूँ और वाईफाई कनेक्ट कर लेता हूँ अपने यूट्यूब पे खोलने के लिए। यूट्यूब को खोलने के लिए सॉरी पे बोल दिया, तो यूट्यूब को खोलने के लिए मैं पहले वाईफाई को ऑन करके कनेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको बताऊँगा कि बैकग्राउंड म्यूजिक या कुछ साउंड इफ़ेक्ट्स या कुछ कॉमेडी के वाइन्स कैसे डाउनलोड करें, जो कि सिर्फ साउंड इफ़ेक्ट्स आए और कुछ भी ना आए। जहाँ पे बहुत सारे लोग ढूंढ रहे होंगे, और यूट्यूब में भी बहुत सारे वीडियोस हैं, लेकिन मैं सबसे अलग बताने वाला हूँ आज। ये जो वीडियो होने वाला है बहुत इंटरेस्टिंग और अलग होने वाला है, तो देखते रहिए इस वीडियो को, बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। और ये जो वीडियो है ना, ये आपको कुछ अलग सी सीख देगा कि कैसे आप भी जो वीडियो है ना डाउनलोड कर सकते हैं। तो यही बात बताऊंगा, तो देखते रहिए। पहले आपको यूट्यूब ओपन कर लेना है एज वेल एज जैसे हम सारे वीडियो में करते हैं। तो यूट्यूब के बारे में ये भी वीडियो जो है ना, ये भी यूट्यूब के बारे में ही है। मैं एक साउंड इफेक्ट डाउनलोड किया हूँ, तो जिसका भी आप चाहते हैं, ऐसी चंचलनी या बीवी की वाइन्स जो है, जिसका चाहते हैं आप कर सकते हैं डाउनलोड साउंड इफ़ेक्ट्स। तो यहाँ पे आपको सिर्फ सर्च करना है जो भी चाहते हैं। यहाँ पे मैं सिर्फ सर्च करता हूँ कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट्स। तो कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट्स यहाँ पे मैं कर लेता हूँ सर्च, तभी कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट्स SOUND से देखिए आ गया कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट्स। तो ये जो साउंड इफ़ेक्ट्स है यहाँ पे, ये देखिए बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट्स है। ये फ़नी साउंड इफ़ेक्ट्स जो है, यहाँ पे इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। जब भी शुरू हो जाएगा इसको देखना है आपको पहले। अगर अच्छा होगा तो आप डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं, ना डाउनलोड करके चलेगा। तो ये बहुत अच्छा है, तो मैं इसको डाउनलोड करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ये जो लिंक है ना, इसको पूरा कॉपी कर लेना है आपको। तो कॉपी करने के बाद यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे प्लस करना है, और यहाँ पे आपको एक बार लिखना है ऑनलाइन MP3 कन्वर्टर। तो ऑनलाइन MP3 कन्वर्टर में पहले देख लेता हूँ। ऑनलाइन MP3 कन्वर्टर नहीं आया, लेकिन मैं ऑनलाइन MP3 PO ऑनलाइन हो गया, तो इसलिए शायद नहीं आया है। ऑनलाइन MP3 कन्वर्टर अभी आ गया। तो इसको करने के बाद ये जो YouTube टू MP3 कन्वर्टर है ना, इसके ऊपर पहले आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद वो जो कॉपी किए थे वो जो URL यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है, और कन्वर्ट एक होगा वहाँ पे क्लिक करना है। देखिए ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा आपके सामने। तो यहाँ पे है ना स्टार्ट करना है, यहाँ पे पेस्ट कर देना है। यहाँ पे लाके देखिए जस्ट मैं पेस्ट कर लिया। तो यहाँ पे स्टार्ट जो है, इस पर फॉर्मेट है MP3। तो यहाँ पे प्रोसेस हो जाएगा 100%। ये देखिए यहाँ पे प्रोसेस हो जाएगा 100%। उसके बाद एक डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, तो आपको सिंपली डाउनलोड के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। ये देखिए डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है, रीडायरेक्ट कर देगा पेज, लेकिन इसको आपको कुछ टाइम रखने के बाद अभी इसको कट कर लेना है। इसको ये कुछ एडवर्टाइज देगा। तो ये जो है ना फनी साउंड इफेक्ट्स यहाँ डाउनलोड हो रहे हैं, आपको दिखा रहा हूँ। डाउनलोड्स में जाके दिखा देता हूँ आपको। सिंपली यहाँ पे जाना है, डाउनलोड्स पे जाना है। ये देखिए फनी साउंड इफेक्ट्स, ये पूरा 9.1 MB का है, और अभी 3.3 MB, 3.5 MB और 9.1 MB बहुत जल्दी डाउनलोड हो जाएगा। तो हो रहा है डाउनलोड। तो डाउनलोड हो जाने के बाद मैं जाके इसको प्ले करके भी आपको सुना लूँगा। ये पूरा फ्री है और नो कॉपीराइट भी है, इसमें देख सकते हैं मोस्ट ऑफ द यूट्यूब नो कॉपीराइट बाय साई तेजा।
तो बहुत अच्छा है। इसी साइती जैसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ भी कॉपीराइट नहीं आता। मैं भी जो ब्लॉगिंग वीडियो अभी बनाऊंगा इसी साउंड का कुछ इफेक्ट का डाउनलोड सो इन फोल्डर में दिखा देता हूँ। ये भी आ गया तो इसमें डायरेक्ट बचेगा मेरा, ये देख सकते हैं। ये जैसे जो साउंड इफेक्ट वही साउंड इफेक्ट है। तो ये देखते हैं वीडियो यूज्ड बाय मोस्ट ऑफ द यूट्यूब, यहाँ पे भी लिखा है, देखिए ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं। पहले उसका जो इंट्रो था ना वो चलाया, अभी उसके बाद ये देखिए, ये देख सकते हैं ना, बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स है। तो ऐसे करके आप डाउनलोड कर सकते हैं साउंड इफेक्ट्स। तो यहाँ पर क्या करना है मैं आप बता दिया। तो जो भी चाहते हैं आप, मैं तो ये सिर्फ कॉमेडी का दिखाया, तो आप किसका भी अमित बढ़ाना या कुछ टोरलो साउंड इफेक्ट, फेल साउंड इफेक्ट्स, फनी कुछ भी चाहते हैं ब्लॉगिंग के लिए, साउंड बैकग्राउंड, ऐसे ही आप डाउनलोड कर सकते हो। बहुत अच्छे से डाउनलोड होगा और फोल्डर में भी दिखाएगा। तो आपको आज के लिए मेरा इतना ही। तो दोस्तों मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। तो कैसा लगा ये वीडियो दोस्तों ज़रूर बताना कमेंट में, और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस आपको मिले सबसे पहले। तो लाइक कर देना इस वीडियो को, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ जो म्यूज़िक के तलाश में है या बैकग्राउंड म्यूजिक के तलाश में है या कुछ साउंड इफेक्ट्स ढूंढ रहे हैं अपने वीडियोज़ में देने के लिए। ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगा आप सभी के लिए जो चाहते हैं हमारा आपका साउंड इफेक्ट्स है, बैकग्राउंड म्यूजिक कुछ भी डाउनलोड करने के लिए, सिर्फ म्यूजिक MP3 वाला कुछ भी डाउनलोड करने के लिए सोचते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो आज के वीडियो में यहीं पे ख़त्म करता हूँ और मिलेंगे हम अगले वीडियो में। तो मेरा एक ब्लॉगिंग का भी चैनल में अभी खोला हूँ, थोड़ा फन का ब्लॉगिंग है, तो उसका नाम है बकचोदी ब्लॉग्स। तो बकचोदी ब्लॉग्स को जाके जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो बकचोदी ब्लॉग्स अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ, जब पब्लिश में वीडियो करूँगा आपको ज़रूर बताऊँगा, लेकिन अभी से थोड़ा कुछ बता दे रहा हूँ। तो शायद कल, आज है 25 जून, तो कल हो जाएगा 27 के अंदर में वो जो यूट्यूब चैनल है लॉन्च कर दूँगा। तो करने के बाद सब्सक्राइब करना, वहाँ पे भी जाके जितना प्यार हमें यहाँ पे मिल रहा है वहाँ पे भी मिलना चाहिए, बहुत अच्छा रहेगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।